एक नन्ही चिड़िया चिन-चिन जंगल में रहती थी। वो हमेशा आसमान के नीले बादलों को देखकर सोचती, काश मैं बादलों के पार उड़ सकती। लेकिन दूसरे परिंदे इसका मजाक उड़ाते। एक दिन हवा का जोर बढ़ा और चिनचिन को ऊंचा उठाकर बादलों तक ले गया। वहां उसने रोशनी से जगमगाते कौसे कज़ा को करीब से देखा। वो खुशी से गाने लगी, नन्ही चिड़िया उड़ती जाए, बादल को छू पर गीत सुनाए, सूरज हंस दे हवा गाए, सारा जंगल खुशी में आए। वापस आने पर सब परिंदे हैरान थे। चिनचिन ने कहा, ख्वाब हमेशा पूरे होते हैं अगर हम यकीन करें।